इतने हजारों नाम हैं नाम लेते रहे रात खत्म हो जाए ये सिर्फ इशारे का 1400 साल की तारीख में से चंद पॉइंट आपको हैं ये नाम ही जो है ये पूरा पूरा हवाला। तो इस्लाम की जो चौदह सौ साल की तारीख है इसमें औलिया कराम ने जो काम किया वो सारी दुनिया के सामने है हम के खान काहों ने क्या दिया दुनिया को मैंने कहा खानकहों ने अब तो खान का में गए तो गौसे आजम के बाहर आए मौलाना निज़ामुद्दीन बदायून तहरीर से आए बाबा फरीद के पास तो फिर महबूब इलाही बनकर गए बाबा फरीदुद्दीन तो गंजय शकर सैयद अली हजवे मधर नूर खुदा कह रहे ये काम ये कैसे हो जाता है दो हाथ दो पांव दो आंखें एक दमाग यही आपके पास है यही दादा साहब के पास था यही था फर्क क्या है फर्क है सिर्फ नियत का हम नियत नहीं करते हम कहते हैं कि बस हो हो गए, हो गए, अब नहीं वली भी, अब क्या हो गया जो उस वक्त विलायत देता था अल्लाह वो आज जिंदा है कि नहीं है जिंदा है या, या कयूम है तो फिर जो कल शेख अब्दुल का को गौसे आजम बना सकता था आप इरादा करें तो अल्लाह आपको आज भी भलाई देने पर कािर है इन अल्लाह कदी। मगर हम इरादा नहीं करते हम डरपोक लोग हैं ये बहादुरों के काम है इसके लिए कूदना पड़ता है दरिया में ख्वाह शाद नफसानी को झंझोड़ना पड़ता है इसको पैरों के नीचे मसलना पड़ता है और ये काम थोड़ा सा मुश्किल जरूर है लेकिन नामुमकिन नहीं हजारों औलिया हुए नहीं वो इंसान ही तो थे कारोबार भी करते थे दुनियादारी भी थी शादियां भी थी बच्चे भी थे हम कहते हैं जी बच्चे हैं जिम्मेदारियां हैं ये है वो है सौ बहाने मलंगी बाबा सरकार फरमाते हैं जो लोग अमल ना करने के बहाने बनाते हैं वो जिंदगी में कभी कामयाब नहीं हो सकते अमल शर्त है नमाज कर पढ़ते हैं तो पहले क्या करते हैं नीयत वजू करते हैं पहले नीयत तो जब हमारी नीयत ही नहीं है तो अल्लाह आपको क्यों फरमाए किसी ने पूछा कि यार जन्नत कहां है जन्नत कहां है आपने फरमाया अपना एक पांव नफ्स के ऊपर रखो तो तुम्हारा दूसरा कदम जन्नत में हो अब नफ्स के ऊपर कदम रखना इसके लिए ट्रेनिंग चाहिए तरबियत चाहिए क्यों कि फरीद फरमाते हैं, कोई सर्टिफिकेट था ना कोई डिप्लोमा था ना कोई डिग्री थी हजारों साहब, सवा नाक साहबा ना किसी स्कूल में गए ना किसी कॉलेज में गए ना किसी मदरसे में गए ना यूनिवर्सिटियों की डिग्रियां थी उनके पास अपने मुर्शद कामिल के पास बैठे रहते थे और सारे जहां का इलम सीख है वहीं से फकी बन गए मुफसर बन गए मुहदस बन गए सारा कुछ बन गए वजह क्या हुई वजह थी कि उनकी नीयत थी इरादा था कि हमने जो कुछ सुनते थे उस पर अमल करते थे हमारे साथ प्रॉब्लम यह है कि आज इलम बहुत ज्यादा हो गया हर बंदे के हाथ में मोबाइल है गूगल है यूट्यूब है फेसबुक है ट्विटर है हर सारा बंदा हर बंदा कहता है कि मैं स्कॉनर बन गया मेरे से बड़ा है यही तो कोई पैदा ही नहीं हो सकता सारे जहान का इलम मेरे पास है हजारों भी मेरी मुठ्ठी में बंद है हजारों स्कॉनर हैं, ना तो बेचुमान मुझे क्या जरूरत है किसी महफलों में जाने की तो बात इलम की नहीं है बात है अमल की अमल शर्त है पहले लोगों के पास अमल ज्यादा होता था इलम कम होता था वो कामयाब हो गए आज क्या मसला है इलम ही हो गया है और अमल गायब हो गया तो अब इलम से निकल कर हजरत बाबा बुल्ले फरमाते इलमों बस करीद कर याद आरफ कामिल आले नबी औलाद अली हजरत मौलाना सैयद मोहम्मद अब्दुल्ला शाह कादरी रहा जिनको कहते हैं हजरत बाबा बुल्ले शाह क्या फरमाते हैं इल्मो बस करियो यार, तेरे दरकार इल्मो बस करियो इक को अल्फ तेरे दरकार बहुता इल्म अजाजील ने पढ़िया शैतान के पास जितना इलम था किसी के पास भी नहीं है लाखों साल उसने दुनिया पर इबादतें की चप्पे चप्पे पे सजदे किए जितने इबादत उसने की को कर ही नहीं सकता तो रिजल्ट क्या निकला बहुत अज़ाज़ील ने पड़िया चुपका चाओ से हो गया वो बाजी हार इल्मो बस करियो या इलम जो तकबर पैदा करे शैतान के अंदर तकबर आया कुरान पाक बता रहा है तो अल्लाह को वो तकबर जरूर पसंद नहीं आया वो बेअदबी पसंद नहीं आई मलकूत था फरिश्तों का उस्ताद उदाजी फरिश्तों को दर्श दिया करता था उन्हें तालीम देता था तो मलाइका का जो उस्ताद था उसको क्या किया अल्लाह ने लानत का तोक उसके गले में डाल दिया जिसने लाखों सारी इबादतें की थी रूए जमीन पर तो इस बात से हमने सबक लेना है कि अपने अंदर आजजी इनकसाली ये पैदा करनी है फरमाया अल फकरो फकरी फल फकरो मिन्नी मुझे फकर पर फकर है फकीरी पर फकर किया मोहम्मद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत पर फकर नहीं किया तो ये औलिया ए जो हैं बुजुर्गान दीन गौस कुतब, अब्दाल सूफी मजदूब कलंदर ये हस्तियां अहलुल्लाह कुरान मजीद इनको औलिया अल्लाह कह के पुकारता है अलाफन अलह बला जनून ये हस्तियां वो हैं जो खामोशी के साथ सच्चे आश के रसूल बनकर दीन का काम करते चले गए और करोड़ों दुनिया को मुसलमान करके सरात मुस्तकी पे गुन कर दी कहते कम थे करते ज्यादा थे जुबान से नहीं बोलते थे दुनिया कहती दी गई सच्चे याश के रसूल उनके मजारात भी जिंदा उनके काम भी जिंदा और आज देख लें आप कि इन हस्तियों के आप मजारात पे जाते हैं सरकारी अदात शुमार के मुताबिक दाता साहब के लंगर से रोजाना एक लाख बंदा फैसयाब बोलता है कितने तकरीबन एक लाख एक बंदे को बंदा रोटी नहीं खिला सकता एक मेहमान घर में आ तो मुसीबत पड़ जाती तो शान छानी अल्लाह ने अता फरमाई है जिन्होंने फसगरूली तकफरू तो मेरा जिक्र करो मैं तुम्हारे चर्चे करूंगा मैं तुम्हारे टंके बजाऊंगा लोग तुम्हारे मजार पर आएंगे मुरादे मैं पूरी करूंगा टंके तुम्हारे बजाऊंगा अल्लाह का वादा है और अल्लाह पूरा कर रहा है। आम बंदा नहीं हम उनको कहते मजारे नूरे खुदा कहते उनके पैरों में सोने के दरवाजे लगे हुए कभी किसी कबर पर लकड़ी का भी दरवाजा लगा देखा शहनशाहों ने भेजे हैं ये ईरान से आए थे ईरान के बादशाह ने ये तोहफा भेजा था लाल शहबाज बुलंदर के भी तीन दरवाजे तो मतलब कहने का ये है कब्रस्तान भरे पड़े हैं वहाँ को बहुत दरवाजा देखा को बाबे जन्नत भी खुला ये क्या चक्कर है इस चक्कर को समझना है ये कमालात उनको ही अता होते हैं जो नफ्स के चक्करों से निकल गए ये जो हमारा दुश्मन अब नमाजें पढ़ते हैं फजर जोहर असर मगर ईशा इससे लेना क्या है हमने क्या हासिल करना इससे? नमाजों से हमने आजजी पैदा करनी है अपने अंदर के बुतों को तोड़ना है हसन भूगल तकबर चुगली की गुस्सा अनापरस्तियां ये सारा कुछ अंदर हो और हम हजारों नमाजें पढ़ लें तो छुटकारा हो जाएगा अल्लाह फरमाता है ऐसी नमाजें उठाकर तुम्हारे मुंह पे तय मालूंगा ला सलाता इल्ला है है, नहीं होती नमाज बगैर हजूर कल्ब के जब तक हजूर कल्ब ना हो युई ना हो उस वक़्त तक नमाज रिजेक्टेड मान है मुनाफी रसूल पाक के पीछे नमाजें पढ़ते थे रसूल की जियारते करते थे रोजाना महफलों में आके बैठते थे मगर हम उनको सहाबा कराम नहीं कहते किन को जो रसूल पाक के सामने बैठते थे पीछे नमाजें पढ़ते थे उनको पुराने मजीद मुनाफकीन कह रहा है और वही इंसान जो पास बैठते थे जिनका जाहिर और बातन एक था उनको हम साहबा कराम कहते हैं जाहिर और बातन की यकसानियत इसको कहते हैं तकबा परहेजगारी कुरान मजीद अलहम से लेकर वन्नास तक हमसे क्या मांग रहा है तकवा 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 मुत्तकीन सालेहीन तुफले हूं मुफले हूं ये तकरार है बार बार आ रही तो क्या है इससे हासिल और जाहिर और बातन को एक जैसा बनाओ मुनाफकत से निकलो जैसे बाबा पुण्य हैं अरका गिट्टे मलमल तो हमें तेरे मनो ना गई पली थी अरका गिट्टे मलमल तो हमें तेरे मनो ना गई पली थी, थी।, थी। दुनियादारा रब भी चार सौ तू की ये है वो डिपार्टमेंट जो अंदर के खबासतों को निकालता है रू का इलाज करवाना ये भी सीखे हमारे माजरे में ये रवाज नहीं ऐसा कोई इंस्टीट्यूशन ही नहीं हमारे में है की फिक्र करो जिसमें हालात ना हो जाए टेस्ट कराओ रिपोर्टें कराओ महंगे डॉक्टरों को हजारों रुपया दे दो कि कहीं मैं मर ना जाऊं मेरा जनाजा ना निकल जाए और जिसकी वजह से ये जिसम चल फिर रहा है वो इसकी असल है वो क्या है रूह उसको जो बीमारियां लगी हुई हैं उसको कहां से हमने शफा याब करवाना है ये अल्लाह वाले उसी का इलाज करते ये रूहें जो अंदर से तड़प रही हैं सिसक रही हैं ना दिन को चैन ना रात को चैन डिप्रेशन एंगजाइटी बेसकूनियां परेशानियां महंगाई बेरोजगारी तो ये कैसे आएगा सुकून कुरान पाक बता रहा है इसका तरीका अल्लाह के जिक्र कुलूब दिलों का इत्मीनान अल्लाह के जिक्र में है अल्लाह की याद में है अभी हम जिक्र इलाही करेंगे आज की महफिल इसका अहम नुकता, उसको जहनों में रखना है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पाठ मुबारक का सिर्फ एक मौलवी नहीं थे आप सिर्फ दुनिया में नमाज़ें और मुँह पर दाढ़ी रखवाने नहीं आए थे पूरा निज़ाम हयात दस्तूर हयात पूरा सिलेबस लेकर गए हैं ज़िंदगी गुजारने का बच्चों के साथ सलूक जानवरों के साथ सलूक हमसायों के साथ सुनू, सल्ला का कुरान तमाम जहानों के लिए आपको रहमत बनाकर भेजा ये सिर्फ हजूर रहमत बनकर नहीं आए और चले गए हम सब ने उनके नक्शे कदम पर चलकर कर रहमत बनकर जिंदगी गुजारनी है और तिब्बे नबी ये पूरी एक मेडिकल साइंस देकर गए रसूल फरमाया कलोजी में हर मर्ज के लिए शिफा है अदीसा रसूल है सवाए मौत के तो अगर मौत किसी को नहीं आई और उसको शिफा चाहिए तो कलौजी की तरफ रजू करें जब अल्लाह के नबी ने फरमा दिया हबीब ने फरमा दिया दुनिया के हजारों डॉक्टर जिनके जूतों के मट्टी के बराबर नहीं फरमाया जैतून का तेल अपने जिसम पे लगाया करो हमारे मस्जिदें मिम्बर मेहराब खामोश हमें और ही झगड़ों में डाल दिया गया दीन जो है ये जिसम और रूह दोनों की तंदुरुस्ती चाहता है हदीस पाक में आता है कि बीमार मोमिन से सेहतमंद मोमिन अल्लाह को पसंद है इस्लाम के जितने अहकाम है उसके लिए सेहत चाहिए हज करना है बीमार आदमी क्या करेगा तो सारा काम ही सेहत है, का है इसी तरह नमाजें पढ़नी है सतारा रकाते पढ़नी है जिसकी हलाल कमाना है जितने भी काम है उसके लिए सेहत मस्त है तो हमें इतना खूबसूरत दीन मिला है जो पंद्रह दफा मुंह पर पानी डलवाता है पांच दफा मुंह डलवाता है वजू में तो जिस मुंह के ऊपर पंद्रह दफा पानी डलेगा उसके ऊपर अल्लाह का नूर ना है तो क्या है और आश की यह निशानी होती है कि उसे महबूब की अदाओं से मोहब्बत होती है हजूर की अदा थी नमाज फजर हजूर की अदा थी नमाज जहर नमाज असर नमाज मगरब नमाज ईशा नमाज तहजद नमाज इशराक नमाज चाय तो मस्जिदों से की सदाएं आ रही हैं है। मुसलमानों को एहसास ही नहीं कराम बताते हैं हम खुद देखते हैं मस्जिदों में मुश्किल एक सत्र भी नहीं मुकम्मल होते हम खो गए जाना किधर को है चार रोजा जिंदगी बाकी रह गई है ये मोबाइलों के लिए जिंदगी अल्लाह ने दी थी कि मोबाइलों के ऊपर चाहे छह घंटे लग जाए उसके अंदर आँख लगाते जाओ दमाग का भी सत्य और नमाज़ के लिए दस मिनट हमारे पास नहीं है घरों के अंदर इस्लामी रवायात बनाए बच्चों की तरबीय इस्लामी नहज पर करें तो ये सारा कुछ मिलकर हमने मुआरे की करनी है यह सिर्फ पीरों का और मौलवियों का काम नहीं है अमर फिर मारूफ़ नहीं है हर मुसलमान पर लाजम है नेकी का हुक्म तो बुराई से रोको अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए आपने मेरी बातों को सुना बहुत बहुत शुक्रिया असलम वरम